मजीद बुलंदी पर मुमकिन इस्तेमाल की जाने वाली ऑक्सीजन के सिलेंडरों की जाँच पड़ताल से फारि होकर हम छोटे छोटे गोल पत्थरों से बने कुदरती फर्श पर नींद दराज होकर गपशप में मशगूल हो गए वादी गुम में देहकानी जिंदगी के आगाज के जिक्र पर नस्बता कम गो अरबी कोह पैमा अबू आदम भी गुफ्तू में शरीक हो गया कहने लगा उर्दन और इसराइल के सरहदी इलाके में दस हजार साल कबल मसीह में देहकानी जिंदगी के आगाज के आसार देखे हैं मैंने अपनी सरहानवर्दी के दौरान अनाज उगाने और जानवर पालने के इल्म ने जल्द ही इन कदीम बस्तियों में गजा की फरावानी कर दी थी और यूं तिजारत का आगाज हुआ था और मुख्तलिफ कारीगरों को अपने अपने पेशे अपनाने का मौका मिला था आठ हजार कबल मसीह में इन्हीं इलाकों में गीली मिट्टी से बनी और सूरज की तमाजत में सूखी नस्बता मज़बूत ईंटों से घर तामीर होना शुरू हुए ये दहकारी जिंदगी से शहरी जिंदगी की जानब एक अहम पेशरफ थी सात हजार पाँच सौ कबल मसीह में जानवर पालने और फसल उगाने की महारत और इल्म ने खुशहाली को आम किया और शहरी जिंदगी की तरफ बढ़ने के अमल को फरोग हासिल हुआ छः हजार पाँच सौ कबल मसीह में हल चलाने की सलाखें और पथरीले हल की ईजाद ने पैदावार में मजीद इजाफा किया इसी असना में तांबे को भारी पत्थरों की जरब से मुख्तलिफ औजारों और हथियारों में डालने से तरक्की के एक नए दौर का आगाज हुआ 6000 हजार कबल मसीह में तैयार की गई ऐसी मोहरें मिलती हैं जो मलकियत साबित करने के लिए इस्तेमाल की जाती थी ये गोया तजारती दौर का बाकायदा आगाज था अबू आदम ने अपनी नजरें वादी गुम की समत की और बोला दोस्तों हमारे इस कैंप ही की तरह वादिय गुम के जंगलों और सहराओं में बिखरी निशानियाँ इस बात की गवाही देती हैं कि हम सब एक ही गिरोह एक ही खानदान और एक ही तसलसल का हिस्सा हैं मुख्तलिफ अदवार में इंसानी तहजीबी इरत में बराबर के हिस्सेदार है। जारी है शारक अली वैल्यूनिवर्सिटी